ना कौन शादी करेगा, कौन इन्हें अपनाएगा। मेरी मदद की जावे ना, मुजरम बढ़ते ना मेरी मदद कर देने। मैं किसी का घर बना लैके बैठी हूँ, मेरी कोई सुनते नहीं, मैंने धमकी देते नहीं। तेरे बच्चे असि फिर ला जाएंगे चाह, जिथे उन्हें बेचारी कतल करने की कोशिश की, जिथे उन्हें धंधा करवाते वो मकान छड़ गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फराह इकबाल। हाँ जी, मेरे साथ शहनाज बीबी मौजूद हैं, जो अपनी तीन बेटियों को जो है सुमाइला नामी औरत के घर काम करने के लिए भेजती हैं। कुछ अच्छा गुजरने के बाद वो इन बच्चियों से जिसमें क्रोशी का काम करवाने लगती हैं, और बच्चों के इनकार करने पर बड़ी बेटी को ब्लेड के वार से बहुत ज्यादा जख्मी कर देती है, दो बच्चों को कहीं छुपा देती है। वो दो बच्चियाँ कहाँ है, सारा वाक्य किस तरह से हुआ जानते हैं शहनाज से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आंटी आप मुझे बताएं कि अपनी बेटियों को आपने काम करने के लिए कब और कहाँ भेजा था? सुमेला के पास, सुमेला साढ़े कोल ही रहती सी, भैन बनी सी ते मैनू भी। मोहल्लेदार थी आपकी? हाँ जी, ते ओ बच्चियां नू भी ते मैनू भी, वैसे मेरे घर आना जाना मैनू इस तरह ही लगी भी जिवें मेरी अपनी भैन है। ठीक है, मैनू ये नहीं सी पता कि इन्हें विच कोई एडा वड्डा फराड है। असी बड़े माड़े ते गरीब लोग हैं, मेरी छे बच्चियां ने, एक मेरा बेटा है। ਤੇ ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਵੀ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀ ਬੱਚੀਆਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੁਕਾਨ ਉਹਨੇ ਬਰਗਰ ਸ਼ਵਾਰਮੇ ਵਾਲੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਵਿਖਾਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਚਲੋ ਮੇਰੀ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੂਰ ਹੈ। ਭੈਣ ਬਣੀ ਕਿਹੜਾ ਇੱਦਾਂ ਭਰੋਸਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇ। ਇਹ ਬੱਚੀ ਵੱਡੀ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਮਹੀਨਾ ਦੋ ਪਹਿਲੇ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ, ਕੱਪੜੇ ਲਾ ਦੇਣੇ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਪਾ ਲਿਆ, ਜੋ ਵੀ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤੋਂ ਕੰਮ ਬਾਹਰ ਹੈ। 3 ਮਹੀਨੇ ਨੇ ਇਹਨੇ ਕੰਮ ਇੰਝ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਵੀ ਛੋਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੀ। ਨਹੀਂ, 3 ਮਹੀਨੇ ਮਤਲਬ ਆਪਕੀ ਬੜੀ ਬੇਟੀ ਸੀ ਜਿਸਮ ਕਰੋਸ਼ੀ ਕਰਵਾਤੀ ਰਹੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਸੀ ਮੈਂ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਫਿਰ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਮੇਰੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਇੰਜ ਕਰਨ ਦੀ, ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਗੱਲ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਉੱਥੋਂ ਆਈ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਇਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਆ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੇ ਆਪ ਖੁਦ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਨਹੀਂ ਗਈ ਸੀ। ਇਹ ਜਿਸ ਅੱਗੇ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਾਰ ਦੇ, ਮੁਕਾ ਦਿਓ, ਵੀ ਇਹ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਦੱਸੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਬੇਦਰਦੀ ਨਾ ਗਲਾ ਕੱਟਿਆ, ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਦੀ ਬਲੈਕ ਲਿਸਟ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਉਹ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ੋਰ ਸੁਣਿਆ ਮਹੱਲੇਦਾਰ ਨੇ, ਇੱਧਰ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਫਿਰ ਵਿਚਾਰੀ ਭੱਜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਡਿੱਗੀ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਗਾਂਹ ਬੈਠੇ ਸਨ ਕੋਈ ਲੋਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੇ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਇਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਗੱਲ। ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤੇ, ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਗੱਡੀ ਬੁਲਾਈ ਹੈ, ਉਸ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਬਾਜੀ ਤੇਰੀ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਇਹ ਹਾਸਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਗਈ ਹਾਂ, 3 ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਲਾ ਪਹੁੰਚੀ, ਫਿਰ ਹਾਸਾ ਹੋਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਦੇਖੇ ਨਾ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜੋ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੌਣ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇਗਾ, ਕੌਣ ਇਹਨੂੰ ਅਪਣਾਏਗਾ। ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਨਾ ਮੁਜਰਮ ਬਣਦੇ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਬਣਾ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਧਮਕੀ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਲੈ ਜਾਵਾਂਗੇ ਚਾਹ। ਕਿਆ ਜਾਤੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸਮ ਕਰੋਸ਼ੀ ਤੇ ਲਗਵਾ ਦਿਆ ਸੀ ਆਪਕੀ ਬੇਟੀ ਕੋ? ਹਾਂਜੀ, 3 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ, 2 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ, ਪਹਿਲੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਬਾਅਦ 3 ਦੇ ਕੋਲ ਜੋ ਵੀ ਬਾਹਰ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹੇ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਦਾ ਹਾਲ ਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਆਪਕੀ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਮੈਂ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੀ ਬੜੀ ਬੇਟੀ ਕੋ ਜੋ ਹੈ ਨਸ਼ਾਵਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜਿਸਮ ਕਰੋਸ਼ੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਤੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਜੋ ਵੀ ਕਰਦੀ ਇਹਨੂੰ ਕਰਾਉਂਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੀ, ਕਰਾ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮਨਾ ਕਰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਬਾਜੀ ਜੇ ਕਰਦੀ ਤੇ ਇਹਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਹੋਣਾ, ਬਚਾ ਦਿੰਦੇ ਜਾਂ ਇਹਦੀ ਕਿਫਾਇਤ ਕਰ। ਬਾਕੀ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਵੀ ਜੋ ਉਹ ਵੀ ਵਹੀਂ ਪਈ, ਉਨ੍ਹਾਂ ਕੀ ਕਿਆ ਉਮਰ ਹੈ? ਇੱਕ ਦੀ 11 ਸਾਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੀ 12 ਸਾਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਸਹਿਮਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਸੋਨੀਆ। ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਬੱਚੀਆਂ ਕਹਾਂ ਪਏ ਹਨ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਨਾ ਥਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬਰਾਮਦ ਕਰਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਜਿ 3 ਮੁਜਰਮ ਵਿੱਚ ਫੜੇ ਨੇ। ਉਹ ਖੁਦ ਅਸੀਂ ਭਾਜ ਤੋੜ ਬੰਦੇ ਤੂੰ ਮੈਂ ਫੜ ਕੇ ਤੇ ਥਾਣੇ 'ਚ ਫੜ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਖੁਸ਼ ਰਿਆਂ ਫਿਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਜੋ ਮੁਜਰਮ ਆਪਨੇ ਪਕੜਵਾਏ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਮਾਇਲਾ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਬੇਟੇ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਮੁਲਵਿਸ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਸ਼ਮਾਇਲਾ ਕੀ ਸਾਰੀ ਬਾਤੀ, ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਤਲ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਬਾਹਰ ਨਾ ਦੱਸੇ। उनके बेटों ने कत्ल करने की कोशिश की? जी, वो बेटे ही साने थे, मां से ये दो बच्चियां जो हैं वो भी इसी जिस्म फरोशी पे लगी हुई हैं। हां जी, उन्होंने भी लाया है। मुझे तो ये नहीं पता भी उन्होंने की उन्होंने कर रहे ने,
या उन्होंने की कर देने, नशा खुआ देने, जिस्म फरोशी कर देने। जे तो मेरी बच्ची का इंदा हाल ही ना किया तो उन्होंने भी तो यही हाल होना। उनका पता भी नहीं है कि वो कहाँ पे नहीं है। नहीं मुझे कोई पता नहीं। कहा भी उन्हें एक बच्ची ने कर लिया ठीक है, तो बड़ा बच्ची जी मेरी छोटी बिल्कुल छोटी जी उम्र है, तो क्या जवान उम्र, 11 बिल्कुल। साल? हाँ जी 11 साल। जबकि जवान बच्चे के नाल उन्हें शादी कर दी थी, निकाह किया। ये बात आपको कैसे पता चला कि आपकी बच्ची की जो है ना निकाह हो गया उनके बेटे के साथ? वो मैंने जाके थाने में पता लग गया, मैंने तो किसी दसिया भी नहीं, मैंने खुद मैं आप जिसने मुजरम होने फड़ाया है उन्हें क्या इन्होंने जमानत का कोई जमानत नहीं करी, इस मुजरम काजी के खुद फाड़ के थाने से दिता, थानेदार ने नहीं फड़े। पुलिस कोई मदद नहीं कर रही है। नहीं कोई नहीं कर रही, मेरी बच्चियां भी बरामद नहीं करा रही हैं। ते धमकांदे ने सगो दी भी ये तू इधर आई तो तेनों असं कतल कर देंगे, तेरी बच्ची नहीं कर देंगे। मैं किसी के घर पर ना लैके बैठी हूँ। आपको पता है कि वो शुमाइला कहाँ पे रहती है, उसका ठिकाना कहाँ पे है? नहीं मुझे नहीं पता, हुण वो किधरे गई हो, मकान उन्हें छाड़ दिता है। जो मुजरम फड़े ना पुत्र उन्हें फड़े ने, उन्होंने पता है भी कितने साड़ी माँ है, कितने वो मेरा दूसरा जिन्हें मेरी बेटी ने निकाह किया है उन्हें पता है, उन्हें कोई पूछ नहीं रहा, उन्होंने घर का पता जितने रह रही है इस टाइम। तो आपकी बेटी ने नहीं बताया जो आपके पास है कि वो लोग कहाँ पे रहते हैं, उनका ठिकाना कहाँ नहीं पे है? जिथे उन्हें बेचारी ने कत्ल करने की कोशिश की थी, जिथे उन्हें ना धंधा करवाते सी वो मकान छाड़ गए। हाँ जी वो जगह कहाँ पे है? वो नस्तर एक चुंगी थे एक नस्तर, ते अच्छा, मतलब चुंगी थे जिसम फरोशी करांदी सी थे, रात नू नस्तर थे टूट जांदी सी। 6 माह का ठिकाना उनका वही रहा है। 6 माह में आपको बिल्कुल भी पता नहीं चला कि आपके नहीं बच्चियों के साथ क्या हो रहा है? क्या क्यों हो रहा है, मिलने के लिए नहीं जाती थी आप उनसे? मैं जाती थी मिल के आ जाना, जे ना बच्चियां ने भी आ जाना, लेकिन बच्ची मेरे ने यही कोशिश की थी है कि मैं अपनी इज्जत दसांगी तो मेरी इज्जत आबरू होएगी, लेकिन उनकी इज्जत बची भी नहीं। 6 माह में आप अपनी बच्चियों से कभी मिलने के लिए नहीं गई, वो आपसे मिलने के लिए कभी नहीं आई? नहीं आंदी सी वो भी आंदी आ जांदी सी मेरे लिए, मैं भी चली जांदी सी, जदों मेरी बच्ची मेरे कोल बैंदी सी वो बिल्कुल इन साथ बह जांदी हुंदी सी भी ये मेरी कोई गल ना उनू दसे, लेकिन मेरे दिल च ऐसी कोई गल नहीं सी भी ये मेरी बच्ची ना ये सलूक कर रही है। तो क्या तनख्वाह महीने की देती थी, कुछ पैसे वगैरह देती थी? हाँ जी महीने दे महीने 30 तारीख दे 30 तारीख सानू मैं तनख्वाह बच्चियां देंदी हुंदी सी, कितने पैसे देती थी तीनों बच्चियों के? 10 इंदा दे 7 7 दूसरी 14,000 रुपये। क्या कहना चाहेंगी अपने इंसाफ के लिए? मैं चाहनी हाँ भी मेरी बच्चियों की इज्जत बर्बाद है, तो मैंने इंसाफ दिता जाए कि मेरी बच्चियों ने इन्ना जुल्म होया है, बहुत ही जुल्म होया है, लेकिन मैंने इंसाफ दिता जाए मेरी बच्चियां वापस कीतिया जाए। शहनाज़, आपने एक माँ की फरियाद सुनी, वो किस तरह से रो के अपनी बच्चियों को जो है वापस लाने की, बरामद करवाने की फरियाद करी, लेकिन वही बार बार हर केस के एंड पे यही कहते हैं, पुलिस को पॉइंट जान के नहीं कहते, लेकिन पुलिस काम ही इस तरह से करती है कि हमें जान बूझ के जो है ना चाहते हुए भी उन्हें जो है पॉइंट करना पड़ता है, कि पैसे लेके मुल्जिमान को छोड़ देती है। जो बेचारे मदई पार्टी होती है उसकी बात नहीं सुनी जाती। यहाँ पे भी कुछ ऐसे है कि शहनाज़ की पहले तो उनके साथ ये दर्दनाक कहानी हुई कि बच्चियों के साथ जिसमें क्रोशे का धंधा करवाते रहे, जब उनको इस चीज का पता चला तो बड़ी बेटी को जो है वो तशद्दुद करके जख्मी करके उसको जनरल हॉस्पिटल पहुंचा दिया, बाकी दो बच्चियां जो उसको गाइड कर ली हैं। इस केस को देखा जाए, इन्वेस्टिगेट किया जाए और शहनाज को जो है वो इंसाफ दिलाया जाए। मुझे दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे अल्लाह के साथ।